डॉक्टर साहब, सर्दियाँ आ गई हैं, सर्दियाँ गुज़ारना मुश्किल हो जाता है। ऐसा क्या करें कि सर्दियाँ गुज़र जाएँ जनाब? अब मैं आपको नुस्ख़ा बता देता हूँ। 1 कप पानी का 2 कप पानी डालें किसी बर्तन में। बर्तन होना चाहिए मिट्टी का, तांबे का, पीतल का, चांदी का, एल्युमिनियम नहीं होना चाहिए। उसके अंदर आपने काली मिर्च डालनी है 7, अदरक डालनी है 2 ग्राम, दालचीनी डालनी है 2 ग्राम को अच्छी तरह उबालें। इतना पकाएँ कि 2 की जगह 1 कप रह जाए, छान लें। अब हस्बे उम्र, हस्बे वज़न पिला दें। छोटा बच्चा हो चंद महीनों का, उसको चंद कतरे दे दें दिन में 4-6 बार। अगर 5 से 10 साल का बच्चा हो तो 5-5 एमएल दिन में 3-4 बार। अगर 10 साल से बड़ा हो तो 10-10 एमएल दिन में 5-6 बार इसको ले सकते हैं। फ़ायदा ही फ़ायदा।